अरे सुभाष, क्या हो गया? हिचकी आ रही है उसको। लो ठंडा पानी पी लो और हिचकियाँ दूर हो जाएंगी। गुड्डी आंटी नहीं जा रहा। अच्छा तो 5 सेकंड अपनी सांसें रोककर तो देखो बच्चा। नहीं जा रहा। अच्छा तो एक चम्मच शक्कर खा के देख लो। नहीं जा रहा। तुम्हारी जीभ खींच के देखती हूँ, रुको। नहीं जा रहा। अरे उसे बोलो पैर को छाती पे चिपका के बैठने को। नहीं जा रहा। ऐसे नहीं जाएगा वो। अब देखो मेरा कमाल। हाँ, देखा, चली गई ना हिचकी। ओह, तूने मुझे थप्पड़ मारा। तेरी तो मैं। घूमी और सुभाष का तो चलता रहता है। आपको अगर हिचकी आती है तो क्या करते हैं आप? कमेंट करके जरूर बताना।